फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल आयुर्वेदा एंड इन्फॉर्मेटिव चैनल एज जीरो में है ममता। और मैं आज आपके सामने लेकर आ गई हूँ जावित्री। जी हाँ, ये बहुत सारे गुणों से परिपूर्ण है और आजकल इसका बहुत ज़्यादा नाम लिया जा रहा है। किन किन चीज़ों में ये यूज़ हो रही है और इसके क्या फ़ायदे हैं, आइए जानते हैं। जावित्री है क्या? जी हाँ, हम आपको बता दें कि जायफल और जावित्री एक ही मायरिस्टिका फ्रेग्रेंस नामक पेड़ से मिलने वाले फल हैं। हालांकि इसमें कई बार लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि जायफल जावित्री दोनों एक ही सेम तो नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं है। जायफल इस पेड़ का फल होता है, बीज होता है और उसे रेशेदार जो परत उसको ढकती है उसे जावित्री कहा जाता है। जावित्री वानस्पतिक नाम है, मायरिस्टिका फ्रेग्रेंस और अंग्रेजी का नाम इसका मैस है। फलों की तरह यह भी लगभग हर रसोई घर में पाई जाती है। यह मसाला हल्का पीले, नारंगी और सुनहरे रंग का बड़ा ही खूबसूरत फूल है और यह ना सिर्फ खाने का स्वाद बढ़ाता है बल्कि कई वर्षों से औषधीय गुणों के रूप में भी उपयोग किया जाता रहा है। क्या है यह जानने के बाद अब बात करते हैं इसके फायदे की। जी हाँ, जावित्री के बहुत ही ज़्यादा और अनेक फायदे हैं। उनमें से अब एक एक करके मैं आपको बताना शुरू करूँगी। आप लोग ध्यान से सुनिएगा। जो भी मेरा वीडियो देख रहे हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और जिनको जो हो सकता है शेयर करें। आप यदि किसी के काम आ जाए तो बड़ी खुशी की बात होगी। जो वीडियो डालने जा रही हूँ वो बहुत ही ज़रूरी है। अपनी व्यस्त दिनचर्या से जो है आप टाइम निकाल कर इसे लोगों को शेयर करें। हमारी भाग दौड़ की दिनचर्या इतनी है कि ठीक से खाना खाने का वक्त नहीं मिलता। पेट और पाचन संबंधी समस्याएं आम बात हो गई हैं। कई लोग पाचन क्रिया को ठीक रखने के लिए दवाइयाँ आदि का सहारा ले चुके हैं, जो कि सही नहीं है। ऐसे में यदि जायफल पाचन के लिए फायदेमंद है, वैसे ही जावित्री भी पेट और पाचन के लिए लाभकारी है। एक रिसर्च के अनुसार जायफल और जावित्री दोनों ही पाचन शक्ति बढ़ाने के लिए उपयोग किए जा सकते हैं। डायबिटीज के लिए भी जावित्री बहुत ही अच्छी चीज़ है। एक वक्त था जब कुछ लोगों को ही समय से डायबिटीज होती थी, लेकिन अब उम्र ना उम्र का पता है, ना ही किसी उसका पता है और हर किसी को डायबिटीज की परेशानी काफ़ी हद तक हो गई है। लेकिन आप जावित्री से एंटीबायोटिक गुण होते हैं। ऐसा संभव हो सकता है कि अगर आप जावित्री को अपनी डाइट में शामिल करें या अपनी चाय वगैरह में शामिल करें तो आप डायबिटीज से कुछ हद तक कंट्रोल कर सकें। महत्वपूर्ण होती है दांतों की देखभाल। जी हाँ, आजकल मुंह का स्वास्थ्य सही तरीके से ख्याल नहीं रखा जाए तो इसका असर सेहत पर पड़ता है। ऐसे में जावित्री का प्रयोग आपके लिए फायदेमंद हो सकता है। इसमें मौजूद एंटीबैक्टीरियल और एंटी कार्सिनोजेनिक गुण दांतों की समस्या से राहत दिला सकते हैं। यह दांतों को कैविटी की समस्या से बचा सकते हैं। इतना ही नहीं, यह एंटी कैंसर के लिए भी कार्य करता है और मुंह के कैंसर से आपको बचा सकता है। इसके लिए बहुत ही लाभकारी है। यह किडनी संबंधी समस्याओं के लिए भी राहत दिलाने का काम करती है और आजकल इसकी बिगड़ी जीवन शैली की वजह से किडनी से जुड़ी बीमारियां काफ़ी हद तक बढ़ गई हैं। ऐसे में इससे बचने के लिए जावित्री का सेवन बहुत ही उपयोगी साबित हो सकता है। एक मैसेज आया था जिसमें एक भद्र महिला ने मुझसे सवाल किया था कि जावित्री है क्या। तो आप देख रहे हैं जावित्री कैसी है। मैं इसीलिए इसको आपके लिए स्पेशली खरीद कर लाई हूँ और मैं वीडियो बना रही हूँ कि देखिए जावित्री ऐसी होती है। आप कोई अन्य चीज़ ना खरीदें। जैसे सर्दी, जुकाम, बुखार समस्या सामान्य है। इस स्थिति में तुरंत डॉक्टर के पास जाने से पहले कुछ घरेलू उपाय आजमाएं। ऐसे में जावित्री एक अच्छा घरेलू उपाय है। इसे कई वर्षों से उपयोग भी किया जा रहा है। इसके एंटी एलर्जिक और एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण सर्दी, जुकाम जैसी एलर्जिक समस्याओं से बचाव कर सकते हैं। और आपने बड़े बुजुर्गों से सुना भी होगा कि छोटे बच्चों को जावित्री या जायफल चटाने के लिए कहा जाता है जब उन्हें सर्दी लग जाती है। शिशु को किस उम्र में कितना देना है, इसकी मात्रा जायफल या जावित्री दोनों को ही आप किसी अपने बड़े बुजुर्ग से सलाह करके ही दें। इसके लिए भी जावित्री काफ़ी असरकार है। कई बार बाहर खाना खाते हैं, पेट और पाचन संबंधी समस्याएं जैसे एसिडिटी, पेट का संक्रमण हो जाता है जिस कारण भूख कम लगती है। ऐसे में कई बार लोग लगातार दवाइयाँ लेने के आदी हो जाते हैं, जो कि ठीक नहीं है। ऐसे में जावित्री का उपयोग करने से आप पाचन शक्ति में सुधार ला सकते हैं, भूख भी बढ़ सकती है। समस्या आम हो गई है, बाहर खाना खाना मजबूरी हो सकती है जिस तरह से आजकल की दिनचर्या है। कभी कभी लोग शौक में भी बाहर खाना खाने जाते हैं। ऐसे में पेट की हालत दिन ब दिन खराब होती चली जा रही है। तेल और मसाले वाला खाना सीधा ही लीवर पर असर करता है और नतीजा लीवर की समस्या शुरू हो जाती है। इस स्थिति में वक्त रहते खाने पीने पर अपना ध्यान देना जरूरी है। साथ ही अगर जावित्री का उपयोग किया जाए तो फायदा हो सकता है।
इसका हाई प्रोटेक्टिव अगर एंटीऑक्सीडेंट गुण लीवर को डिटॉक्सिफाई करता है और स्वस्थ रखता है। इसीलिए इसे अपनी डाइट में शामिल कर अपने लीवर को स्वस्थ रख सकते हैं। गठिया के लिए जावित्री उम्र के साथ साथ कमज़ोर हड्डियां होने लगती हैं, शरीर में जगह जगह दर्द होने लगता है। बढ़ती उम्र के साथ साथ ऐसा होना सामान्य है, लेकिन आजकल के जीवन शैली और खान पान की वजह से ही शरीर में पौष्टिक तत्वों की कमी हो जाती है। इसी कारण से अधिक वक्त रहते हड्डियों से जुड़ी समस्या कम उम्र में ही होने लगती हैं और गठिया उन्हीं में से एक है। ऐसे में इससे बचाव के लिए आप जावित्री का सेवन कर सकते हैं। जावित्री में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो सूजन की वजह से जोड़ों में होने वाली समस्या, जिसे रूमेटाइड आर्थराइटिस कहते हैं, से बचा सकता है। जी हाँ, रूमेटाइड आर्थराइटिस गठिया एक ही प्रकार की होती है और कुछ हद तक हम इसमें जो है आर्थराइटिस के अलावा मोटापा कम करने के लिए भी हम जावित्री का इस्तेमाल कर सकते हैं। ना मोटापा लगभग आम समस्या बन चुकी है। बाहर और तेलीय खाना और व्यायाम ना करना, सही वक्त पर ना खाना ना सोना, ये अहम बातें हैं जिनकी वजह से जो है मोटापा बढ़ सकता है। कई प्रकार हम फास्ट फूड खा लेते हैं, इतना ध्यान नहीं देते, इग्नोर करते हैं अपनी सेफ्टी को। शरीर के घर जैसा होता है हमारा शरीर भी, ऐसे में वक्त रहते इस पर ध्यान देना जरूरी है। सिर्फ खान पान में बदलाव और व्यायाम काफ़ी नहीं है, इसके साथ ही कुछ घरेलू उपाय अपनाएं। जावित्री का सेवन करेंगे तो मोटापे से काफ़ी हद तक आप छुटकारा पा सकते हैं। ना आना, अनिद्रा। जी हाँ, आजकल मोबाइल का ज़माना है, सब सिरहाने मोबाइल रख कर सोते हैं। सबसे बड़ी नींद ना कारण तो ये भी है, और आजकल की टेंशन बड़ी भागदौड़ की वजह से भी है, जो दिमाग पर तनाव पड़ता है उसके कारण भी नींद नहीं आती है। इस स्थिति में लोग नींद ना आने की दवाइयों का सेवन करते हैं, उन्हें खुद भी पता नहीं चलता कब वो इसके आदी हो जाते हैं। ऐसे में घरेलू नुस्खे के तौर पर आप जावित्री का उपयोग कर सकते हैं। इसके सेवन से आप अनिद्रा की परेशानी से काफ़ी हद तक, कई वर्षों से औषधि की तरह इसका इस्तेमाल किया जा रहा है, जो आपको काफ़ी हद तक फायदा पहुंचा सकती है। प्रिवेंटरी गुणों से भरपूर है जावित्री। कई बार सूजन के कारण हमारा शरीर कई बीमारियों की चपेट में आ जाता है, जोड़ों में दर्द सूजन का कारण होता है। ऐसे में जावित्री का सेवन अच्छा विकल्प है। इसके एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण किसी भी तरह के सूजन से काफ़ी हद तक आपका बचाव कर सकते हैं और शरीर को स्वस्थ रखने में मदद कर सकते हैं। आप खूबसूरत और चमकती त्वचा भी पा सकते हैं। हर किसी की चाहत होती है निखरी हुई त्वचा और व्यक्तित्व को निखारती है, लेकिन आजकल प्रदूषण भरे वातावरण में त्वचा की प्राकृतिक चमक कहीं खोती गई है। ऐसे में कई बार लोग मेकअप, क्रीम, लोशन का सहारा लेते हैं, लेकिन खोई हुई चमक वापस लाने की कोशिश करते रहते हैं, पर अफसोस कि इसका असर बस कुछ वक्त तक ही रहता है। इन सब के दुष्प्रभावों के कारण भी बची कुछ त्वचा की चमक भी चली जाती है। इस स्थिति में घरेलू उपाय अच्छा विकल्प है। आप जावित्री का उपयोग अपने त्वचा पर कर सकते हैं चमक लाने के लिए। इसमें मौजूद मेलानिन त्वचा को सूरज की हानिकारक किरणों से होने वाले नुकसान से बचाता है। पारंपरिक दवा की तरह है, एक औषधि है। जावित्री को भारत में कई सालों से औषधीय रूप में प्रयोग किया जाता रहा है। इसमें एंटी फंगल, एंटी डिप्रेशन, जी हाँ, और पाचन शक्ति को बढ़ाने वाले, जीवन की बीमारियों को बचाकर आसान बनाने वाले ऐसे तत्व हैं जो आपकी जीवन शैली में आपको मदद कर सकते हैं। बहुत सारे पोषक तत्व हैं और न्यूट्रिएंट वैल्यू है, आरडीए है, जैसे एनर्जी इसके अंदर बताई गई है, न्यूट्रिएंट इसके अंदर बताए गए हैं, और कार्बोहाइड्रेट 10 ग्राम के अधिक है, और आरडीए इसका 39% है, प्रोटीन, फुल फैट और कोलेस्ट्रॉल इसमें 0 मिलीग्राम है। जी हाँ, ये डाइटरी फाइबर जो है इसमें 20 से लेकर 2 ग्राम तक है तक पाए जाते हैं। फॉलेट, नाइसिन, पायरिडॉक्सिन, राइबोफ्लेविन, थियामिन, विटामिन ए, विटामिन सी, सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम, कॉपर, आयरन, मैग्नीज, फास्फोरस, जिंक। जावित्री के फायदे जानने के बाद जरूरी है जावित्री का उपयोग कैसे किया जाए। जावित्री के फायदे, जी हाँ, और इसके जल्दी तरीके से शरीर में अवशोषित करना चाहते हैं तो इसका सही तरीके से उपयोग करना भी आवश्यक है। हम थोड़ा सा आपको प्रयास करेंगे इसे बताने का। जावित्री आप अपनी मिठाई में, पुडिंग में, पफिन में, केक में और ब्रेड बना सकते हैं। आप इसे मसाला, चाय, दूध बनाने के लिए भी उपयोग कर सकते हैं। जावित्री मसाले का उपयोग खाना, अचार, सॉस बनाने में भी किया जा सकता है। आप इसका उपयोग सूप, उबले हुए आलू और चावल में डालकर भी कर सकते हैं।
जावित्री का इस्तेमाल तरह तरह की सब्जी बनाने के लिए भी किया जा सकता है। आप उन सब्जियों में डालकर इसे शामिल कर सकते हैं, इससे आप इसका बेनिफिट्स पूरी तरह से ले सकते हैं। जावित्री के जो है थोड़े बहुत साइड इफेक्ट भी हैं, तो वो जान लीजिए कि गर्भवती महिलाएं इसका सेवन ना करें। अगर सेवन करना चाहती भी हैं तो डॉक्टर की सलाह करें। स्तनपान कराने वाली माँ भी इसके सेवन से बचें। किसी को ऐसा होता है कि जल्दी ही किसी चीज़ से एलर्जी होती है, अगर आप इसका पहली बार सेवन कर रहे हैं तो थोड़ा सा अपने किसी वैद्य से पूछ लें और फिर इसका सेवन करें, इसकी मात्रा डिसाइड करें। इसका सेवन अगर सही तरीके से किया जाए तो ये काफ़ी गुणकारी हो सकता है। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आएगा। जावित्री के फ़ायदे जानकर आपको खुशी होगी। अपनी डाइट में शामिल करना ना भूलें इसे। यहाँ तक कि डाइट में शामिल नहीं किया और अब तक देर कर चुके हैं आप, तो प्लीज़ जल्दी कीजिए ताकि आप बहुत सी बीमारियों से दूर रह सकें। इसके अलावा अगर कोई भी जावित्री के बारे में आपको बात पता है तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर कमेंट कर सकते हैं और मैं सब्सक्राइब करें और वीडियो को पूरा अवश्य देखें और शेयर करें। थैंक यू।